आज पटना जिला के ग्रामीण क्षेत्र अर्थात प्रदेश कार्यालय जो है आपके पार्टी का, उसमें एक अहम बैठक की गई। बैठक का क्या मुख्य उद्देश्य था? देखिए, बैठक का पहला आज मीटिंग था यहाँ हमारे कार्यालय जो है आशा पार्टी या आपके जो पार्टी है, इसमें संगठन पर किस तरह से काम किया जाए, संगठन को किस तरह से विस्तार किया जाए और संगठन पर मजबूती के साथ जितने भी कार्यकर्ता लोग जुटे उनसे इसी विषय पर बात हुआ कि हम लोग आगे कमेटी की किस तरह से माने बढ़ाने का काम करें, या प्रदेश लेवल पर हो, चाहे बूथ स्तर पर हो, प्रखंड अध्यक्ष पर हो, सभी स्तर पर इसके लिए ही मीटिंग आज हम लोग बैठक रखें। अपना परिचय बता दीजिए। अपना परिचय। सतेंद्र सिंह, प्रदेश उपाध्यक्ष, सोनपुर, बिहार। सतेंद्र जी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं जी। और पार्टी नवंबर में निर्माण किया गया, तो अभी तकरीबन 8 महीने के दौरान पार्टी का क्या मतलब कि उपलब्धि रही है उसके बाद? देखिए, हमारे पार्टी का अभी तक जहाँ तक है 38 जिला में जितना कोर कमेटी या कमेटी का जो बैठक चल रहा है, सारे लोग हम लोग तैयारी कर रहे हैं और विशेष करके जहाँ से जो कैंडिडेट है लड़ने के लिए विधानसभा से, वो भी अपना तैयारी कर रहे हैं। लगभग तकरीबन कितने विधानसभा की तैयारी चल रही है आपकी पार्टी? देखिए, अभी तो इस सब तो जो है सब निर्णय करते हैं, लेकिन हम मोटा मोटी हम बता दें कि 72-71 हम सीट पर अभी हमारी पार्टी जो है से अपना काम कर रही है चुनाव लड़ने के लिए। अच्छा, अन्य पार्टी जैसे महागठबंधन हो गया और एनडीए हो गया, क्या किसी गठबंधन के साथ चुनाव में जाएंगे या अकेले चुनाव में? देखिए इसके लिए हम निर्णायक नहीं है। जो निर्णय करने वाले हैं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जो आरसीबी बाबू हैं, रामचंद्र सिंह प्रसाद जी हैं। अच्छा, पार्टी का जो संगठन बना रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, तो संगठन में अन्य पार्टी की तुलना में आपका क्या विशेष उसमें मुद्दा है जिससे कि आपकी पार्टी से लोग जुड़े? देखिए, हमारे पार्टी का जो खास मुद्दा है, हमारे सर का जो विजन है, उस विजन में कुछ बहुत सा ऐसा मने रखा गया है कि महिला शक्तिकरण हो, चाहे महिला शक्ति जो भी हो, चाहे जिस तरह के जो भी अभी है, जैसे वृद्धा पेंशन हो, चाहे कुछ भी है, इसके लिए हम लोग हमारे सर जो है बहुत विशेष तरह के पैकेज को और महिला के लिए खासकर को और गरीब गुरबा जो जितना भी हैं उनके लिए अलग से प्रावधान किया गया। अभी तक पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर में लोगों का ये धारणा बना हुआ है कि प्रारंभ में तो लोग आते हैं हमारे दरवाजा पर, लेकिन जीत जाने के बाद, सरकार में जाने के बाद वो भूल जाते हैं। लोगों की समस्या, ग्रामीण क्षेत्र के गांव की समस्या वहीं का वहीं रह जाती है। क्या इस तरह की समस्या को दूर करने के लिए आप लोग काम करेंगे? जी, हमारे ऐसा कोई विजन है ही नहीं। हमारे सर का जो उद्देश्य है, हमारे सर का यही उद्देश्य है कि नहीं कि पार्टी में अगर हमारे सरकार आएगी, आशा का सरकार होगी, तो खुशहाली होगा बिहार को, एकदम निश्चित तौर पर है। और ऐसा नहीं है कि पार्टी जब हमारी मने सरकार में आ गया के बाद ये नहीं हो जाएंगे कि हम मने कोई गरीब का निदान, चाहे कोई ऐसा है समस्या है हर गांव का, तो इसके लिए ऐसा नहीं है कि हम दरवाजा खटखाना के लिए ऐसा जरूरत नहीं है। हम लोग खुद एक्टिव होकर के उनके दरवाजा पर जा करके काम करने के लिए तैयार है। आशा पार्टी में बैठे हैं, यहाँ पर एक अहम बैठक किया गया, इसमें आगे पार्टी की रणनीति पे क्या चर्चा की? इसमें हम लोग यही चर्चा किए हैं कि पार्टी को है जमीनी हकीकत पर पूरा लोगों से जुड़ा जाए और संगठन को जितना हम लोग मजबूत करेंगे, इसके लिए हम लोग यह निर्णय लिए हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में भ्रमण करके पार्टी का जो है विस्तार किया जाए, चर्चा किया जाए, प्रचार किया जाएगा, जिससे है लोगों का जागरूक फैलेगा। जागरूक फैलने से अगर जो इच्छुक व्यक्ति रहेंगे, इसमें हम लोग के साथ मिलकर और इसको हम लोग काम करेंगे। परिचय बता देंगे? जी, मेरा नाम सुधीर कुमार हुआ, घर है अलाउद्दीन चक, पटना।